दोस्तों आज की वीडियो में हम लेके आए हैं एक बहुत ही पुराना और एंटीक सीलिंग फैन जो कि कम से कम 50 से 60 साल पुराना पंखा है। आप देख पा रहे हो किस मॉडल का किस डिज़ाइन का कम से कम 10 किलो का पंखा है ये। इसमें दिक्कत ये है कि ये चलने में आवाज़ करता है और बहुत ही स्लो चलता है, यानी कि इसकी प्रॉब्लम है दोस्तों स्लो स्पीड प्रॉब्लम। तो चलिए इसको हम कैसे ठीक करेंगे देखिए। सबसे पहले एक बार हम आपको चला कर दिखाते हैं। जैसे हम इसमें लाइट देते हैं, देखिए कितना धीमा घूम रहा है और रुक रुक के घूम रहा है, तो ये दिक्कत है इसमें। इसको हमें ठीक करना है। तो सबसे पहले हम इसको खोल लेंगे। जब तक हम इसको खोल रहे हैं दोस्तों, वीडियो को आप चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों ऐसा पंखा रिपेयरिंग करने के लिए वीडियो आपको यूट्यूब पर शायद ही मिले। तो ये देखिए हमने इसका पहले 3 पेज छोटे छोटे खोल लिए हैं, जिससे हमारा ये नीचे का हिस्सा ये निकल जाएगा, जो कि ये फाइबर का है, काफ़ी बड़ा है। अब अंदर से देखिए इस तरीके से दिखता है पंखा। अब क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हमें ये पंखे पे जो 3 पेच दिए हुए हैं यहाँ पे बाहर साइड पे दिख रहे हैं, इन तीनों को खोलेंगे। स्टेप बाय स्टेप आपको हम बताएंगे कैसे क्या करना है, कैसे ठीक करना है। जो आवाज़ है वो भी ठीक हो जाएगी, जो धीमा चल रहा है आपका पंखा वो भी ठीक हो जाएगा, रुक रुक के चलता है वो भी ठीक हो जाएगा। एक ही वीडियो में आप सब कुछ सीख लेंगे। सबसे पहले हम जो है तीनों पेच को खोल लेते हैं, जिससे कि हमारा ये जो नीचे वाला हिस्सा है ये हमारा निकल आएगा। तो सबसे पहले देखिए पेज हम खोल रहे हैं। ये हमने तीनों पेज खोला, ये हमारा नीचे का हिस्सा निकल आया। इसमें एक हल्का सा ये बुश टाइप का लगा हुआ है और एक स्प्रिंग है। तो इसको कैसे ठीक करना है देखिए, इसमें की जो बैरिंग है दोस्तों जाम हो चुकी है। ये बुश हमारा, ये जो हमारा हल्का सा बुश है छोटा सा, इसमें ये भी फ्री है। और बाइंडिंग इसकी देखिए कितनी भयानक है, कितनी बड़ी है। कम से कम इसमें 1 किलो तार लगा होगा और ऊपर का हिस्सा इसका फ्री है। इसमें कोई दिक्कत नहीं, हल्का सा कचरा था वो मैंने निकाल दिया, देखिए साफ़ हो गया है। तो इसको चलिए रखते हैं साइड में। इसको देखते हैं इसकी बैरिंग जो जाम है, इसको बैरिंग को निकालने के लिए हमें इसमें जो 3 पेच लगे हुए हैं इसको भी हम खोल लेते हैं। स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए और देख कैसे हम ठीक करते हैं ये भी ध्यान से देखिए। आप अपने घर पे ठीक कर सकते हैं। यदि इलेक्ट्रीशियन है तो वो भी खोलना सीख जाएंगे कि इस तरीके को पंखे को खोलना कैसे है और दिक्कत कहाँ से आती है। तो ये हमने बैरिंग को निकाल लिया है। ये देखिए दोस्तों, ये बैरिंग बिल्कुल जाम हो चुकी है। अब इस बैरिंग में जो ऊपर हल्का सा कचरा बैठा हुआ है, यानी कि बैरिंग जो ग्रीस इसकी सूख गई है, इसकी सूखी हुई ग्रीस को हम टेस्टर या पेचकस की सहायता से हल्का सा ऊपर से खुरद के निकाल लेते हैं। हल्का से जब ये साफ़ हो जाएगी उसके बाद हम इसकी ग्रीसिंग ऑयलिंग कर लेंगे, उसके बाद फिर से फिट करेंगे। तो देखिए हमने इसमें कितना सारा कचरा निकाल लिया इस बैरिंग से। अब देखिए इसमें हम हल्का सा थिनर डालते हैं, या फिर आपके पास पेट्रोल हो या मिट्टी का तेल हो उसको डालेंगे, तो ये बिल्कुल फ्री हो जाएगी जो जाम था हल्का फुल्का। आप चाहें तो उसको ब्रश से साफ़ भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो कंपनी की ग्रीस होती है वो काफ़ी टाइम तक चलती है, जल्दी सूखती नहीं, इसलिए हमने पूरी ग्रीस इसकी नहीं निकाली है, इसी को साफ़ कर लिया है। इस तरीके से साफ़ करने के बाद हमने इसमें हल्का ऑयल डाला। ऑयल डालने के बाद इसमें अब हम हल्का सा ग्रीस भी लगाएंगे दोनों साइड से। इस तरीके से ग्रीस को हम, जो पुरानी ग्रीस है उसके ऊपर से हम नई ग्रीस को लगा देते हैं, जिससे कि हमारा जो ग्रीस है दोनों मिक्स हो जाएगा और अच्छे से ये वायरिंग फ्री हो जाएगी। वायरिंग अब फ्री हो चुकी है, तो चलिए इसको हमें फिट करना है दोस्तों। फिट करने से पहले हम ये जो हमने इसमें कचरा फैला रखा है इसको सबसे पहले हम साफ़ कर लेते हैं गंदे कपड़े से।
इसमें हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद अब हम इस बेयरिंग को, जो कि हमने ग्रीस कर दिया है, इसको हम इसमें बैठा के फिर से जैसे कि हमने पेच खोला था दोनों साइड से, इसको प्लेट लगा के इस पेच को हम टाइट कर देंगे बढ़िया तरीके से। इस तरीके से सभी पेच को हम लगा लेंगे और बढ़िया से टाइट कर लेंगे। तीनों पेज को हम अच्छे से एकदम बराबर बैठा के टाइट कर लेंगे ताकि बेयरिंग हमारी बराबर बैठ जाए। ये हमारा टाइट हो चुका है। अब क्या करना है दोस्तों, जब हम पंखे में देखिए ऊपर वाला हिस्सा बैंड इसका जो है बिल्कुल फ्री है। हम एक बार नचा के दिखाते हैं, देखिए घूम रहा है बिल्कुल फ्री, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है ऊपर वाले में। फिर भी हम इसमें हल्का सा ऑयल ऊपर डाल देंगे। तो जब सबसे पहले देखिए इसमें जो हम इसको स्प्रिंग और इसका जो छोटा सा बूस्ट निकला है इसको हम लगाएंगे तो ये थोड़ा ढीला पड़ रहा है, इसमें हम कट लगा लेंगे हल्का सा ताकि बेयरिंग में टाइट बैठे, जिससे कि आवाज़ नहीं करेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे इसकी सॉफ्ट जो है हल्का हल्का कट लगा दिया है। इससे क्या होगा दोस्तों, बेयरिंग जो है इसमें पकड़ बना लेगी, यानी कि बेयरिंग इससे चिपक जाएगी और जिससे कि आवाज़ नहीं करेगा। जो थोड़ा बहुत खट खट की आवाज़ करता है ये पंखा, वो ठीक हो जाएगा। इसको करने के बाद अब इसको हम नीचे वाला हिस्सा इसमें लगा दिए हैं और जैसे कि 3 पेच हमने खोला था उन तीनों पेचों को हम एक एक करके टाइट कर देंगे। सभी पेचों को हमने इस पर फंसाने के बाद इसको हम पेचकस से अच्छी तरीके से बढ़िया से एकदम टाइट कर लेंगे। कोई भी पेच बिल्कुल ढीला नहीं होना चाहिए, क्योंकि ढीला रहेगा दोस्तों तो पंखा चलने में थोड़ा आवाज़ करेगा। तो बढ़िया से इसको टाइट कर लीजिएगा। ये हमारा पंखा जो है टाइट हो चुका है बिल्कुल सारे पेच इसके। अब चलिए एक बार हम इसको चलाएंगे, लेकिन उससे पहले हम इसका कंडेंसर बदलेंगे दोस्तों। देखिए पहले इसमें हम तेल डाल देते हैं हल्का सा ऊपर वाली बेयरिंग दोस्तों बिल्कुल ठीक थी, फ्री थी, फिर भी हम इसमें हल्का सा ऑयल डाल दिए हैं ताकि ग्रीस हल्की सूखी हो तो हल्का सा नमी आ जाए ग्रीस में, जिससे कि ज़्यादा दिन तक ये चल सके। अब इसका कंडेंसर हम बदल देते हैं, क्योंकि इसमें जो है काफ़ी पुराना कंडेंसर लगा हुआ है, जिससे कि स्पीड में भी कमी हो गई है। नया कंडेंसर लगने से स्पीड इसकी नई जैसे हो जाएगी। तो देखिए आप देख पा रहे हो इसमें सन 2020 का कंडेंसर लगा हुआ है। तो हमारे पास 3.25 का ही सन 2024 का कंडेंसर है। तो इस कंडेंसर को हम रिप्लेस कर लेंगे पुराने कंडेंसर से, और जहाँ पे हमारा कंडेंसर जुड़ा था जिस तार में, उसी तार में हम जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद अच्छे तरीके से इसमें टेप लगा लेंगे ताकि आपस में कहीं टकरा कर ये शॉर्ट सर्किट ना हो। इसको अच्छे से टेपिंग कर लेते हैं पहले। ये हमने कंडेंसर को अच्छे से टेप कर लिया है। अब एक तार इसका और छूटा है, इसको भी हम अच्छे से यहाँ पे जहाँ पे निकल गया था उसको हम लगा के टेप कर लेंगे, क्योंकि ये पंखा पूरा लोहे का है। आजकल के पंखे तो एल्युमिनियम के आते हैं, ये बहुत ही भारी पंखा है, पूरा लोहे का है। तो हल्का सा भी तार कहीं टच हो गया तो पूरे पंखे में करंट आएगा।
तो इसको अच्छे से हम पहले टेपिंग कर लेते हैं। टेप लगाने के बाद इसको हम आपको चेक करा के दिखाते हैं कि हमारा हो गया। अब चलिए इसको हम चेक कराते हैं आपको। तो देखिए दोस्तों, लाइन देने पे ही कितना तेज़ी में स्पीड बना रहा है पंखे में और बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा है, यानी कि हमारा पंखा ठीक हो चुका है। और पहले जो है कितना स्लो चल रहा था और स्पीड भी नहीं बन रही थी, आवाज़ भी कर रहा था। अब देखिए पंखा कितना तेज़ चल रहा है। तो हमारा पंखा जो है बिल्कुल ठीक हो चुका है, ना आवाज़ कर रहा है ना खटखट कर रहा है और स्पीड भी अच्छी खासी मिल रही है। तो ऐसे आप अपने घर पे भी बना सकते हैं। और इलेक्ट्रीशियन भाई जिनको पंखा खोलना नहीं आता है, इस तरीके का पुराना पंखा और जो खोलते ही ख़राब कर देते हैं, वो भी अच्छे से देख के बना सकते हैं। अब इस कंडेंसर पे हमने टेप इसलिए हल्का सा लगा दिया ताकि ये चलने में जो पंखा हल्का फुल्का हिलता है उससे ये कंडेंसर बाहर आके सरके नहीं, जिससे कि तार हमारा कट जाएगा। अब इसको हम लगा देते हैं जो कि हमने निकाला था पहले। इसका प्लास्टिक का नीचे का ढक्कन हम पैक कर देते हैं। जो इसका शो पीस है, ये नीचे से देखने में ऐसे लगता है कि काफ़ी बड़ा पंखा है, लेकिन ये फाइबर का है और ऊपर जो है मेटल का है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो हमारी पसंद आई होगी।